Hello everyone, welcome back to our channel Just Good. So what we are going to do? So today we are going to do trying American snacks. That's sent by Geet. So उनके चैनल का नाम डिस्क्रिप्शन में दिया गया है. So go and check that out and subscribe to our channel also and Also subscribe to our channel. and so उनकी तरफ से हमें पैकेज रिसीव हुआ है तो वी गोना ओपन दैट एंड देखते हैं और कौन try से करते हैं. कौन से अमेरिकन स्नैक्स है एंड ट्राई करते हैं. Yeah. So let's go. So we gonna open it. Are you ready? Yes, of course. Yeah. Okay. Let's open it. Where is the key? So we gonna take that out. निकालें अभी? हाँ. Okay. So सभी निकाल के रख लेते हैं and then देखते हैं. So we just noticed इस बॉक्स में ये नोट भी रखा हुआ था उन्होंने. So Let's just- read it. Yeah, read कर इसे. Okay. Just a little note. Hello, beautiful people. I hope you enjoy trying these snacks. Wish you the best for your channel. Come to California when you get a chance, and let's make some together. Sure, why not? Like, thank you. अगेन बोल रही हूँ उनके चैनल का नेम हम यहाँ पर भी दे देंगे. सो डू सब्सक्राइब. Yeah. So आप सबने देख लिया है क्या क्या मिला है हमें. So लेट्स ट्राई. yeah. सो व्हाट यू वांट टू ट्राई फर्स्ट? I want to try these corn nuts. ओके. सो हमने कभी ये ट्राई नहीं किए हैं पहले. सो लेट्स सी कैसे. वेयर इज सीजर? गिव मी. Okay. So this much. You wanna try first? Okay. You wanna try? Okay, not bad. Like, I like it. But it's little bit like, what should I say? Hard. Little bit hard to eat, right? Yeah. But I like it. Yeah. टेस्ट अच्छा है बट मतलब खाने में थोड़ा वो हार्ड है. Okay. So next, what do you want to try next? What do you want? Let's try it. Okay. Nutter butter. इसको भी हमने पहले ट्राई नहीं किया है ना? Yeah. Okay. और आप भी बताना आपने इनमें से कौन सा ट्राई किया हुआ है. Okay. wait. Go ahead. Okay. First you can try. Do you like it? Okay, so I'm gonna try too. It's nice. Yeah. It's like peanut butter in it, right? Yeah. Peanut butter लगी है इसमें. Okay, I like it. Do you want to try? कैमरे के पीछे भी एक है और इसको भी दिखाना पड़ता है. Okay. अच्छा है ये भी. And so next. So next तुम चूज करो कौन सा. Let's try it. Fruits ना.
मैंने डिफरेंट फ्रूट स्नैक्स ट्राई किए हैं बिफोर बट नॉट दिस वाले मीन्स ये वाले नहीं किए, ये वाले। मैंने भी डिफरेंट किए हैं ना हमने। ये वाले नहीं किए अभी। खुल जा ओके। You wanna take it? It's the same. Yeah. And the shape, wow. Yeah. The shape is so beautiful. It's a heart. No, yeah, I mean heart. टेस्ट बहुत सिमिलर है जो हमने ट्राई किए है ये वाले। आई थिंक सभी का ऐसा होता होगा। तो उन्होंने हमें 2 दिए बिकॉज 1 इसके लिए है 1 मेरे लिए। So what is this? ओह 4 है, सॉरी 4 है। एंड ये वाला ट्राई करें। सबका ट्रीट्स राइस क्रिस्प व्हाट इज दैट? ओके, मैंने कभी ट्राई नहीं किया है ये। राइस क्रिस्पी ट्रीट्स। इसमें से लेंगे। It's like Marunda. So funny. What's funny over it? Okay. थोड़ा सा स्वाद मरुंडा आ रहा है ना। इतना नहीं बट उसमें आई थिंक कि कोई इधर से डिफरेंट क्रीम डाली है उसमें, बस सिर्फ फ्लेवर डालने जो के इंडिया लिए में मिलता था। हाँ, आपको पता फ्लेवर होगा। डालने के लिए सिर्फ डिफरेंट जैसे कुछ उन्होंने डाला है। पहले दिखा देती हूँ कैसा है जो इंडिया में मिलता है। ये अच्छा था है ना। That was my favorite. So yummy. Yeah. हमें बहुत पसंद आया ये। अच्छा था क्योंकि इंडिया में भी ये मिलता था और वहाँ भी हम खाते थे ये। बट फ्लेवर सेम नहीं था, फ्लेवर डालने के बाद ये और भी उससे भी अच्छा हो गया है। ओके सो नेक्स्ट। सो नेक्स्ट क्या ट्राई करने चाहती हो जस्सू तुम? I don't know. Is it the same one cheetos? या ये हमने पहले भी ट्राई किए हुए हैं, हमें बहुत ही अच्छे लगते हैं। ओके हाँ ये हमने लेमन हो रहा है ना। दैट्स माय फेवरेट। या ये हमने पहले भी ट्राई किए हुए हैं। ओके सो इसका तो पता ही है, अच्छे हो गए ना। अच्छे होंगे। इसमें कम मिर्ची देखने को नहीं लग रही। जो हमारे मिलते हैं उसमें बहुत ज्यादा लाइक मिर्ची जैसा होता है कि आप देख के तो लगता है व्हाट इज दैट, लाइक इतनी चिली। टेस्ट डिफरेंट नहीं है थोड़ा सा। मैं दूसरा लेकर आती हूँ जो हमारे ओह माय गॉड जो हमारे मिलता है वो लेकर आती हूँ। ओके मतलब ऐसे लग रहा है जैसे इसमें कम मिर्ची है बट जो हमने खाया है पहले उसमें तो ये उसके छोटी बहन है तो पता नहीं लग रही है। डू यू वांट ट्राई? नो नो। ओके मतलब इसमें हमें लग रहा है कि कम मिर्ची है। सॉरी गाइस, दिस वन। इट्स नॉट दिस वन। नो दिस वन। नो नो इट्स नॉट दिस वन। इट्स डिफरेंट बट वी ऑलरेडी ट्राइड दैट बिफोर बट वो उसमें ऐसे मिर्ची होती है। दीदी है नहीं वो खत्म हो गई, इसने सारी मुक्ता दिए और खाकर तो मकाने थे खाने के लिए, तो खाने के लिए पर मैं बता देती हूँ थोड़ा सा डिफरेंट है ये। थोड़ा सा डिफरेंट क्योंकि उसमें थोड़ी सी मिर्ची ज्यादा होती है और इसमें कम है। ओके सो अनदर थिंग दैट क्या नॉइज कर रहे हो यार आप लोग? ये है लड़की। ओके सो व्हाट नेक्स्ट? So This
Okay. Sweet and salty nut natural valley peanut. Peanut. Okay, this is तुम्हें peanut अच्छा लगता है जैसे? पीनट मतलब ठीक लगता है, इतना अच्छा नहीं लगता है, थोड़ा सा अच्छा लगता है, बस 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 और कुछ नहीं। मतलब इतना अच्छा नहीं लगता है, इतना सा अच्छा लगता है। मैंने इतना सब पूछा था और ये ऐसे सुनाने बैठे हुए थे। ओके ओके करो। पीनट का पूरा वो टेस्ट है, पीनट है तो पीनट का होगा ऑब्वियसली। एंड उसमें जो इन्होंने वो डाले हैं नट्स, आई मीन पीनट डाले हैं ये वाले, उसका सभी मतलब सर पीनट क्रीम, पीनट बटर का, आई मीन पीनट बटर का एंड पीनट का पूरा ये है जो भी है। अच्छा है पर मुझे पीनट इतना अच्छा नहीं लगता। तो आई डोंट लाइक पीनट। उसको भी नहीं पीनट अच्छा लगता। तो किसको अच्छा लगता है आप लोगों को? What next? I like this one. क्या नेक्स्ट करें? ये वाला? ओके। Okay, what is that? Chewy chocolate chip. आई थिंक मैंने पहले ये ट्राई किए है स्कूल में एंड इसका टेस्ट ठीक होता है, मतलब इतना नहीं। मैं तो भूल गई टेस्ट क्या होता है। आई थिंक शी सेड मैं तो भूल गई टेस्ट क्या होता है। टेस्ट क्या नहीं होता, उसका टेस्ट क्या था ये भूल गई। ऐसे था ना? सेम तो है, अच्छा है, मुझे अच्छा लगता है। अच्छा एंड ओके, मतलब ये वाला उससे बेटर है, उससे पता नहीं क्या बोल रही है। ओके तो ये इसलिए आज ही इसके वैक्सीन लिया। ओ तो ये मेरा दुख नहीं रहा बिल्कुल भी। क्या बचा है? उसके बाद ये ट्राई कर लिया हमने, ये भी कर लिया, ये भी कर लिया। अब हम ट्राई करेंगे दिस माइक्रोवेव पॉपकॉर्न। जो पॉपकॉर्न है राइट, आई कैन डू इट फॉर यू। बट हम सारा खा लेंगे, खाना पड़ेगा तो कर लो ना। अब दीदी जाएगी और करके लेकर आएगी हमारे लिए, और उससे पहले कुछ और नहीं है ऐसे करने दिखाने वाला। तो ये वाले पॉपकॉर्न है, तो कैन यू डू फॉर यू कैन ईट दिस। ओह या फॉर Pringles. Pringles, बट यू ऑलरेडी एंड ये अच्छे हैं ना? अच्छे हैं पर मुझे इतने अच्छे नहीं लगते। इतने अच्छे मतलब कि उसमें फ्लेवर जो वाला होता है लेज वाला, लेज मतलब जो होते हैं इज डिफरेंट, सो डिफरेंट आई नो, बट हाँ Pringles और लेज में डिफरेंट होगा ऑब्वियसली, बट लेज इज द बेस्ट। ओह मेरे बालों में गो अहेड ईट इट। It looks like this. दे नो दीदी, They know what? गो अहेड एंड डू इट। I will. इतना क्या सा था सिम में इज सेम। ये सेम है। ये वाला जैसे डिफरेंट था ऐसा डिफरेंट नहीं है, ये सेम है। एंड तो उसका वेट करती है ना अभी। उसका वेट करना पड़ेगा। सो गाइस ये ऐसा है पॉपकॉर्न। गरम है, प्लेट भी नहीं लेकर आई पागल लड़की। मैं लेकर आऊँ? जाओ जल्दी, प्लेट लेकर आती है जब तक, क्योंकि गर्म है मुझे लग रहा है इसमें वो पहुँच गई। ये दरवाजा कितनी जोर से लगाते हैं।
शेक बहुत निकल रहा है, शेक। इतनी होली होली क्यों खोल रही हो? होली होली। होली होली मतलब धीरे धीरे क्यों खोल रही हो? चलो, गर्म बहुत है। लेट मी ट्राई। आ, What happened? ओके, मतलब इसमें वो नहीं, मतलब क्या कह सकते हैं, What can I say? I don't know. मतलब डिफरेंट है, नहीं मतलब पॉपकॉर्न की तरह पॉपकॉर्न है, पर जो हमें पसंद है that's not that, right? या हमें जो पसंद है वो है वो ये वाला। क्योंकि ये स्वीट एंड सैल्टी होते हैं, राइट? Yeah. या स्वीट एंड सैल्टी होते हैं, और ये स्वीट नहीं है, तो मे बी दैट्स व्हाई, है ना? सो हम गीत दीदी को कहते हैं, आप ये भी ट्राई कर देखना, अगर आपको अच्छा लगा तो हमको भी बताना। या सो व्हाट्स नेक्स्ट? What's left? Simli, So- what's left? ये ओके, सीरियल, राइट? या फिर तो ये तो इसमें डाल कर लेकर आओ पहले। Okay. मिला, ऐसे ही खाने चाहती हो? ऐसे खा लेते हैं ना। ऐसे खा लेते हैं हम, ऐसे भी खा लेते हैं समटाइम्स, बिकॉज ऐसे भी अच्छे लगते हैं। I'm not gonna make it for you. मतलब आई नो कि ये थोड़े, मतलब उसमें शुगर नहीं होती है, इसमें फीके हैं बहुत ही। फीके हैं बहुत ही। मुझे इतने पसंद नहीं आए। मुझे पहले से अच्छे नहीं लगते, क्योंकि मैंने पहले ट्राई किए हैं एंड इसमें जी मैंने कभी sugar ट्राई नहीं किया है। क्योंकि मुझे लगा था, पता था कि ये अच्छे नहीं है। देखने में थोड़ा लग रहा है एंड क्योंकि इसमें आप I don't know, मुझे पता था ये शुगरलेस है, सो इसलिए मुझे नहीं अच्छे लगते। व्हाट्स लेफ्ट? कुछ बचा? ओह ये व्हाट इज दिस? वी नीड टू कुक इट। या we need to cook that slowly. What is this? इंस्टेंट oatmeal. Oh, oats. Right? brown sugar. ओके, सो मुझे इंस्ट्रक्शन पढ़नी पड़ेगी पहले। एम्प्टी पैकेज इनटू अ बाउल और कप एड 1.5 बॉइलिंग वाटर। ओके, ऐसे ही पकाना पड़ेगा, ऐसे पका कर लेकर आते हैं, दिखाते हैं। अब जस्ट सूप पकाएगी इससे। कौन पकाएगा? दीदी नहीं जाने वाली अभी, मुझे पता है, तो मेरे जाना पड़ेगा। ओके, मिलती हूँ। सो ये वाला जो है वो भी मैं बनाकर लेकर आती हूँ, कैसे बनाना है इंस्ट्रक्शन पढ़ के। एंड तो वो एंड दो आपको साथ में दिखा देंगे, तो मैं बनाकर लेकर आती हूँ ये वाला। ओह, वाह, कितनी रोशनी बढ़ गई है ना गाइस, ये होता है जादू। जादू। तो बनाकर लेकर आती हूँ मैं, आपको दोनों इकट्ठे दिखा देंगे। ओके, फर्स्ट मैं इसको ओपन मैंने पहले कर लिया है दिखाने के लिए, एंड इसमें ये वाले पाउचेस है। ओके, सो लेट्स गो एंड डू इट। कैन यू डू इट? No, कैन यू? never. So we're gonna try this. So you wanna try first? Yes. Go ahead. What is that? कुछ ठीक है, बताना पर भी होता इतनी नहीं अच्छी। इतनी नहीं अच्छी, मुझे इतनी अच्छी नहीं लगी ये। ओके, लाइक चॉकलेटी सा एंड अच्छा है। पीना है? ओके, नहीं पीना। तो ये वाला ठीक था, और वो वाला हमने जो बनाने गई थी, मैं, आप सोच रहे हो कि भूल गई, बट मैंने बनाया, बट मुझे अच्छा नहीं दिखा, तो मैंने छोड़ दिया, नहीं खाया वो। आपको भी नहीं दिखाया। तो तुम्हें कौन सा ज़्यादा अच्छा लगा सब में से?
Here is the box. मुझे इसमें से सबसे अच्छा लगा ये वाला। That was nice. Yeah. So मुझे क्या अच्छा लगा इसमें से? मुझे भी ये वाला बहुत अच्छा लगा। ये वाला बहुत अच्छा था। और आपको कौन सा अच्छा लगा ये भी बताना हमें। आपको कौन सा अच्छा लगा? क्या क्या मतलब तो कौन सा अच्छा लगता है? कौन सा अच्छा लगा? उन्होंने खाया? ओ कौन सा अच्छा लगता है। आपको कौन सा अच्छा लगता है? कमेंट्स में बताना। एंड थैंक्स दी फॉर सेंडिंग अस दिस लवली पैकेज। या एंड या उनके चैनल का नेम यहाँ पर हम दे देंगे, तो उनके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। या एंड ये आज की वीडियो यहीं पे एंड करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और सब्सक्राइब टू अवर चैनल। एंड बेल आइकन को क्या करना है? दबा देना। प्रेस कर देना, दबाना मत तो गला दब जाएगा। कुछ भी। Okay guys, bye bye, see you in the next video.